गाइस, मैं प्रियंका, आपका मेरे किचन में स्वागत है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज हम करकरा बनाएंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए हमने अदरक ले रखी है। अदरक का आज हम करकरा बनाने जा रहे हैं। पुराने जमाने से इसे खाया जा रहा है। इसे हम आपको बना के दिखाते हैं कि ये कैसे बनता है। बहुत ही फायदा करता है। सुबह सुबह रोजाना आप इसे ले सकते हैं। कफ खांसी मतलब जो भी हो सबके लिए बहुत ही फायदा करेगा। इसलिए इसे जरूर बना के रोजाना आप इसे सुबह सुबह ब्रश करने के बाद आप इसे खा सकते हैं। मतलब इसे खाया जाता है, इसलिए इसे यूज में जरूर लें। खांसी की दिक्कत हो रही है तो सीने में मतलब कफ जम जाता है, तभी इसे भी यूज किया जाता है बना के। गाँव में मतलब पहले से इसे मतलब करकरा बोला जाता है। करकरे के नाम से हम लोग के यहाँ बोला जाता है इसको। अब देखिए इसे अदरक का हमें अच्छे से छिलके को साफ कर लेना है। छिलका साफ करके अच्छे से इसका हमें छिलका उतार लेना है। ऐसे ही करते हुए इसके छिलके को हम साफ कर लेंगे। देखिए ऐसे ही हम छिलके को उतार लेते हैं। देखिए हमने अदरक को साफ कर लिया है। हमने ये पतला वाला कद्दूकस ले रखा है। आप इसे मतलब रख के सिलबट्टे पे कूच भी सकते हैं अच्छे से बारीकी से, लेकिन ऐसे भी कर सकते हैं। देखिए इसे हम ऐसे ही कर दे रहे हैं। ये बहुत ही फायदा करता है। पुराने जमाने से दादी नानी अम्मा जो भी सब लोग मतलब यूज करते हुए आ रहे हैं। हम लोग इसे यूज करते हैं रोजाना ठंडी में। ये फायदा रहता है इसको यूज करने से। खांसी कफ मतलब वगैरह जो भी दिक्कतें होती हैं, कितना ज्यादा खांसी आ रही, कफ जमा हुआ है, तो इसको यूज करने से बहुत ही फायदा करता है। वो निकल जाता है, जल्दी से ठीक भी हो जाता है। इसलिए हमें ऐसे ही देखिए कद्दूकस करके इसे ऐसे ही हम इसे कद्दूकस कर लेंगे पतले वाले से। आप नहीं है पतला वाला कद्दूकस तो आप सिलबट्टे पे भी इसे कूट सकते हैं अच्छे से बारीकी से। अदरक को साफ करके कूट के और उसके बाद से आप ये करकरा जो है बना के खा सकते हैं। देखिए इसे हमने ऐसे ही इसे कर देना है। देखिए हमने इशारे को कद्दूकस कर लिया है। अब इसे हम अच्छे से इसमें से कद्दूकस पे से निकाल लेते हैं इसको, अदरक को, और इसमें हम गुड़ डालेंगे। बहुत ही अच्छा स्वाद भी लगता है, खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। आपका मन नहीं भरेगा। आप सोचेंगे कि एक बार खाना है तो क्या हम दो बार बना के खा सकते हैं। इसे दो बार भी मतलब दिन में 2 बार भी ले सकते हैं। ये नहीं है कि ये नुकसान करेगा आपको, बहुत ही फायदा करता है। इसलिए आप इसे 2 बार भी खा सकते हैं। देखिए हमने ये गुड़ ले रखा है। हमें इतना गुड़ डालना है। हमने अदरक आपको दिखाई थी, उसके अनुसार हमने कोई वजन नहीं लिया है। आप अपने अनुसार बना के खा सकते हैं इसको। अब ये गुड़ रहा, आप गुड़ को ऐसे भी तोड़ के भी डाल सकते हैं गलाने के लिए। अब इसे हम कद्दूकस कर दे रहे हैं। आप मोटा या पतला कोई भी कद्दूकस रहेगा आप गुड़ उससे कर सकते हैं। देखिए कितनी बारीकी से निकल रहा है। गुड़ को अच्छे से हमें इसमें कद्दूकस कर लेना है। दिखाते हैं आपको, देखिए कैसे ये पतले से निकल रहे हैं। ऐसे ही कद्दूकस कर लेंगे। देखिए हमने गुड़ को सारे गुड़ को कद्दूकस कर लिया है। अब इसमें मेन चीज जाएगा गाय का घी। घी गाय का ही यूज करें। अगर ना मिले तो मतलब कोई भी घी यूज कर सकते हैं, लेकिन जरूरी है गाय का घी भी यूज करें। देखिए हमने उसके अनुसार हमने ये 1 चम्मच गाय का घी ले रखा है। अब इसे हम चूल्हे पे रख के पकाएंगे। देखिए हमने इसे चूल्हे पे रख दिया। हमें चूल्हे को ऑन कर देना है अपने। इसे कम पे ही हमें तैयार करना है, ज्यादा तेज करके नहीं। देखिए अच्छे से इसे हमें मिला देना है पहले इसे। और एक चीज और ध्यान में रखना है, सुबह सुबह इसे खाना है। इसको खाने के बाद आप 1 घंटे तक पानी नहीं पिएंगे, क्योंकि ये खाने के बाद 1 घंटे तक पानी नहीं पिया जाता है। नहीं तो अगर पानी पी लेंगे तो ये फायदा नहीं करेगा। अब इसे अच्छे से हमें पकाना है। देखिए हमने इसे डाल दिया है, घी भी गल गया है। अब इसे चलाते हुए हमें इसे अच्छे से पकाना है। दिखा रहे हैं हम आपको कि ये कैसे आप इसे पका के तैयार कर सकते हैं। खाने में भी बहुत ही अच्छा लगता है ये। देखिए इसे ऐसे ही हम गुड़ को गला देते हैं पहले मिलाते हुए। गुड़ जल्दी गल जाएगा, बहुत ही जल्दी बन के तैयार भी हो जाता है। बहुत फायदा भी करता है। बच्चे बड़े सब लोग मतलब इसको खा सकते हैं। किसी मतलब ये नुकसान नहीं करता है। और इसे तुरंत बना के और गरम गरम ही इसे खाया जाता है, ठंडा नहीं पिया जाता है। नहीं तो ये फायदा नहीं करेगा। गरम गरम ही खाने से ये फायदा करता है। अब इसे अच्छे से हमें गला के ऐसे ही पकाना है। देखिए अभी ये गल रहा है, अच्छे से भी गुड़ गला नहीं है। देखिए ये उबाल आने लगा है। हमने कम पे ही इसे तैयार करना है। देखिए ये कैसे उबाल आ रहा है।
थोड़ा सा और उबाल आ जाएगा, लेकिन इसे हमें चलाते रहना है, छोड़ना नहीं बिल्कुल। हमने इसे चलाते हुए तैयार किया है। देखिए ये हमारा करकरा हो गया है तैयार। ये खाने में भी बहुत अच्छा लगता है, इसे जरूर खाइएगा बना के। ये खांसी और कफ, सीने में कफ, जकड़न, मतलब हर चीज के लिए बहुत ही फायदा करता है। गुड़ भी फायदा करता है, आपको तो पता ही है। हमने गाय का घी यूज किया है, इसे जरूर बनाए खाएं रोजाना। देखिए करकरा बनके हो गया है तैयार। अगर आपको रेसिपी समझ में आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। हम चूल्हे को बंद कर देते हैं। देखिए बहुत जल्दी झटपट ये बनके तैयार भी हो जाता है, ज्यादा समय भी नहीं लगता और फायदा भी बहुत करता है ये। इसको खाने से कफ, सीने में जमा रहता है, जकड़न मतलब जो, और गला खराश, जुकाम, मतलब जो भी चीजें दिक्कत रहती हैं वो ज्यादा फायदा करता है ये।